क्या आप खांसी से पूरी रात सो नहीं पाते, जुकाम गले की खराश से परेशान हैं, नज़ले से सर और बदन में दर्द भी है, तो अपनाएं बादल कफ सिरप। मुलेठी, तुलसी और शहद के प्राकृतिक गुणों से भरपूर, जो पहली खुराक से ही असर करे। नई या फिर पुरानी खांसी, सूखी या फिर हो बलगम वाली खांसी, पूरे परिवार के लिए एक बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि, पहली खुराक से ही असरदार बादल कफ सिरप।